वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल दिन दर्शक में आप सभी का स्वागत है। तो गाइस, अक्सर देखा जाता है कि बारिश के दिनों में इसी तरह का आवाज़ आता रहता है। तो मैंने भी देखा, ज़मीन के अंदर से आवाज़ आ रहा था तो देखे पे वहाँ पे कुछ इस तरह के होल दिखाई दिए और मैंने इसको त्राण करने के लिए मोबाइल को जब दूर किया तो आवाज़ कम हो गया, जब होल के पास किया तो आवाज़ ज़्यादा बढ़ गया। तो चलिए अब हम देखेंगे इस होल के अंदर क्या है जो कि ऐसी आवाज़ निकलती है। कहा जाता है एक रेवा, जो हमारे यहाँ की बोलचाल की भाषा में उस कीड़े को रेवा बोलते हैं, और वे इसी तरह के बारिश के दिनों में आवाज़ करते हुए या कह सकते हैं चिल्लाते हुए वो मर जाते हैं। तो गाइस, मैंने सोचा चलो आज खोद कर देखते हैं क्या इसके अंदर सच में कीड़ा रहता है जो कि बिल के अंदर से आवाज़ आता है। तो मैं देखा और मुझे कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है। यही वो कीड़ा है जो कि ज़मीन के अंदर से आवाज़ करता है और धीरे धीरे वह अपने प्राणों को त्याग देता है। तो गाइस, ऐसा क्यों होता है? अक्सर बारिश के दिनों में इसी की तरह के आवाज़ आते हैं। अब क्यों ये जब मरने को होता है तो आवाज़ करते करते मर जाते हैं। देखिए, एकदम मृतक अवस्था में है, लगभग मर भी चुका है। तो गाइस, क्या बारिश के दिनों में आप लोगों के यहाँ भी इसी तरह के ज़मीन के अंदर से आवाज़ आते हैं? अगर आवाज़ आता होगा तो उस होल के अंदर जब देखेंगे तो इसी तरह के छोटे कीड़े पाएंगे आप, जिसे हमारे यहाँ रेमा बोलते हैं। और आपके यहाँ क्या बोलते हैं, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो गाइस, हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए।